ओके लगा कर हम बेवकूफ को। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं जी पुल मंडा में, और पुल मंडा का ये नहर है और इसके नीचे एक सैफल है जो कस का पानी और जो घरों का पानी या पहाड़ी का पानी इस तरफ आया करता था, ये बिल्कुल टूट चुका है। ये तकरीबन 200 साल पुराना इसकी तारीख थी और ये बिल्कुल टूट चुका है और बिल्कुल बर्बाद हो चुका है। और ट्रांसफार्मर भी आप देख सकते हैं, रास्ते बिल्कुल बंद हो चुके हुए हैं। ये मीरपुर आज़ाद कश्मीर पुल मंडा जो है वो जातला का एरिया है, इसमें ये नुकसान हुआ है जी, जिसमें नहर का काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। अभी तक जो रिपोर्ट्स आ रहे हैं उस वक्त उसके मुताबिक जातला में ओके लगा कर हम बेवकूफ को।